does not represent real life. Please Let's play fight in together. moderation. Take frequent breaks and play अरे responsibly. चलो भाई जल्दी जल्दी लाइक कर दो, शेयर कर दो भाई वीडियो। मज़ा आने वाला है। नूब क्या आज पागल नूब को की तुम गेम लोग देख रहे हो आप लोग। हाँ? नूब की गेम देखने के लिए सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो हमेशा आती रहेगी। भाई कहाँ उतरे, मेरे को तो पसंद है ये Let's head मिलिट्री to बेस। Novorepnoi. और ये बंदा ग्रीन ले है जाएगा यहाँ पे। अच्छा प्रिजन, चल प्रिजन Let's भी head अच्छी to जगह है भाई। प्रिजन prison. चलते हैं, मस्त मजा आने वाला है। लेवल Let's head to school. मुझे दे दिया भाई इसने। अच्छा प्रिजन तो बहुत दूर है। गटका कोचिंग की Let's head to Pochinki. जॉर्जो को जॉर्जो के जॉर्जो लिए चलते हैं भाई। Head to Georgiopol. जॉर्जो पुल के लिए हम निकल लिए हैं प्लेन से कूद कर। देखते हैं कोई बंदा आ रहा है कि नहीं। भाई बंदे तो नहीं दिख रहे। चलिए भाई अच्छा ये तो आ रहे हैं तो। जॉर्जो पुल के लिए कोई बंदे नहीं आ रहे भाई। चलो भाई मज़ा आएगा, बढ़िया से लूट करेंगे। और नुबड़ा हूँ तो बोट को मारेंगे। इधर इतने समस्या नहीं बंदे तो नहीं आ रहे। नहीं कोई नहीं आ कर लेके वो लेके मारने लगे ये तो कर रहे रहा। मैं देख लूँ बंदा तो नहीं है कोई। कोई नहीं आया। चलो भाई आराम से लूटूंगा अब। भाई बंदे आ जाते हैं तो भैया देख यहाँ पे मौका नहीं मिलता लूटने का। गन उससे पहले गन लूटने से पहले शहीद हो जाते हैं। तो भाई बंदा नुबड़ा बंदा खेलेगा क्या, पहले बताओ आप लोग कमेंट करके बताओ। नुबड़ा प्लेयर अगर जो जो पुल आ गया तो वो खेल पाएगा नहीं ना। वो वैसे ही मैं भी हूँ। अरे भाई मुझे मारने देता यार, मार दिया। एक बोट आया था वो भी मार दिया उसने। बताओ बंदा तुम मारना मेरी बस की नहीं है। बोट वोट यार छोड़ दो मेरे लिए, क्योंकि मैं बेहद नुबड़ा प्लेयर हूँ। बेहद लोग बेहद क्या गरीब होते हैं, मिलता नहीं मैं रहेगा बेहद नुबड़ा हूँ। भाई वीडियो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो और ऐसे हो वाले सके जगह तो रे एक शेयर तक कर दो भाई। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनाऊंगा। चलो भाई चच्चा मुंह दिखाओ। चच्चा चच्चा मुंह दिखाओ। ओए चच्चा, अरे चच्चा कहाँ हो। अरे बाप रे टोल की। बहुत बहुत प्रेशर का है तुम ही लोग तो हमारे श्रोता हो बोट महाराज। बहुत ऊपर का है बहुत तुम ही लोग हमारे केडी बढ़ाने के श्रोता हो बोट। एक हम ले लूँ यार, एक बहुत हिलती है, चला नहीं पाता। अरे यार नेट चला चला तो क्या खाने भाई। बंदे I got supplies. बंदे तो है नहीं, लूट भी नहीं है। अच्छा जहाँ बंदे ज़्यादा आते हैं लूट भी वहाँ से ही मिलती है तगड़ी। और कोई बोट है इधर। अरे भाई बोट मिल जाए यार, नुबड़ा प्लेयर लेवल का 3 तो भला हो वेस्ट है जाएगा। क्या अरे फायर का दोस्तों हाई मेरे मिल को रहा है इमोट मिला है मस्त वाला, ये वाला देखो। आहा गर्मी, ओहो डांस, मस्त इमोट है। और भी मिला था यार। मैं क्या यूट्यूब पे कर रहा हूँ ये पता वाला लगा मैं गायब जाता हूँ ये तो काश कौन मार रहा है समझ तक नहीं और भी बहुत सारी इमोट हैं। तो दोस्तों इमोट देखने के लिए
एक लाइक कर दो भाई, उनको पता होगा प्लीज जो वीडियो साले एक लाइक कर दो वीडियो को, और चैनल सब्सक्राइब कर लो। AWM से शूट कैसे करते हैं वो दिखाऊंगा मैं भाई। AWM से मस्त मारता हूँ, भले नुबड़ा हूँ लेकिन AWM मस्त चलाता हूँ मैं। रिकॉइल बहुत कम है, ऑफ का डैमेज सही है लेकिन रिकॉइल कम है इसका। I got supplies. भाई AWM वो शॉट, फायरिंग करके जा रहा है। AWM का शॉट देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लो प्रो भाइयों। मैं आगे तो आ गया। चलो यार, यहाँ तो बंदे आए नहीं, मज़ा भी नहीं आ रहा। चलो चलो चलते हैं अपार्टमेंट के साइड, बंदे होंगे मज़ा आएगा। गाड़ी ला भाई। भाई वो ड्रॉप गिर रहा है, चलते ड्रॉप लूटने। यहाँ आएंगे बंदे, वहीं छुप के मारूंगा बंदों को। ये रे बग्गी, गाड़ी तो ला नहीं रहे लोग, बग्गी चलते हैं मर्डर तो करने। साटा पता ही वाह। ये बग्गी से देख रहे हैं, वो बोला नहीं फायरिंग चला करो, काट लेगा बस। यहाँ ड्रॉप। यार बग्गी कहाँ रखूँ मैं यार, बग्गी की स्किन है, बंदे दूर से अरे यहाँ पहचान पे जाएंगे तो क्या बंदा आया। चलो चलते, एक काम करते हैं ड्रॉप लूट के भागेंगे। नहीं जॉब भी वहाँ पे नहीं। ये तगड़ी हम गाड़ी बड़ा है। घर में आ गए, मेरी एमपी गोले मिले रुकते तेरी इधर आई है तू। हड़का तो मालूम है क्या? ओ जल्दी भागो, जल्दी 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 जल्दी। बाकी में पूरी टीम तो आएगी नहीं। चलो एक गाड़ी ले लेते हैं इसमें, चल मस्त मर्सिडीज निकल है। निकल। देखो भाई, इसका पूरा ये बंद होता है अच्छे से, खुल भी जाता है। हम इस साइड का चीज नहीं है। भागते हैं इसमें। भाई गाड़ी से मार रहा है, बंदूक से मार। भाई साहब वो गाड़ी पलट गई थी। अब चलते हैं ग्लेडिएटर से उड़ के, मस्त मजा आएगा। भाई दे मैं चलाऊँ, मैं चला लेता हूँ इसको मस्त। हाँ, बात है। अबे यार दे दे यार मुझे, बंदे सुनते नहीं यार। अभी इसको फंसा देंगे ले जाके। ये बहुत बढ़िया। अच्छा, चलो सही लग रहा है। पायलट है तो एयरफोर्स से रिटायर है। नहीं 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 नहीं, पानी गिरेगा पानी गिरेगा। अबे अरे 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 अरे, गिरा दिया पानी में। ओ भाई बचा लिया। अब गिरेगा। अब तो नहीं भाई, अब कोई नहीं बचा सकता। तारीफ ज़्यादा कर दी थी इसकी। बाहर निकलो ठीक है। भाई, किसी की ज़्यादा तारीफ नहीं करनी चाहिए, नहीं तो पेड़ पे चढ़ के गिर जाएगा पेड़ पे। अच्छा नहीं, पेड़ पे नहीं यार, ये फ्लाइन चला गया था, इसका नेट चला गया शायद। भाई इसका नेट चला गया है, ऑफलाइन भी चला गया यार। मरियो मत, इसका वेट कर लेते हैं। क्या करूँ ना वहाँ भाई नॉक होके लूटने बाहर वाला आएगा है। ना, रिवाइव कर दूंगा। रेस मुझे नदी भाई पार बाहर होकर आने आएगा दो। ना नॉक होके। अच्छा चलो ऑनलाइन आ गया। ओए ओए निकल जा भाई, निकल जा जल्दी, बाहर आ जा। आ गया, बहुत बढ़िया। वो तो कहीं यहाँ आ जा आ जा, चल। कहाँ चला गया था? सर्कल I'm में really है। sorry. भाई 3 नंबर फायरिंग कहाँ आवाज गई आई। है लग रहा है। हाँ गाड़ी गई है, किधर गई है? तो आ इधर। 3 नंबर अरे गाड़ी यहाँ चाहिए किधर था गई क्या? गाड़ी? अरे मार रहा है इधर से यार, इधर कहीं बंदा है। Watch out! एक मिनट रुको, इधर लेटते हैं तो उसके बाद देखते हैं।
इधर कहीं बंदा है। गाड़ी आई है। भाई देख रहे हो नुबड़ा हूँ मैं। Form up on me. भाई चारों तरफ से पड़ रही है। इधर से कहाँ से मार रहा है चोर साला। Watch out. Help. और ये कौन मैं नॉक किया को 3 नंबर। Okay. भाई 3 नंबर फिनिश कर दे। 3 नंबर फिनिश कर। Okay. Awesome. Awesome. Help. इधर कहाँ लड़ी हो रही। Awesome. Awesome. 3 नंबर कवर में रही हो। अबे 3 नंबर हेल्थ ले लियो। 3 नंबर हेल्थ मेरे पे नहीं है। हेल्थ लूट लियो अभी। ये बंदे आएंगे ना इनको मारेंगे। हेल्थ लूट लियो अच्छे से। और गाड़ी भी कवर में डाल दे उनकी। उनकी गाड़ी लेके भागेंगे। Awesome. Thanks. Not a problem. तीन नंबर हेल्थ किट लूट लियो बस। हेल्थ किट नहीं है बस अपन पे। Help. अरे भाई रुको। कवर में है तो। Watch out. फक यार। भाई देख रहा हूँ मुझे दिख नहीं रहा वो बंदा। कोशिश करूंगा मारने की। Fall back to safe zone. No. Let's go. अरे जाऊंगा यार रुक जाओ यार। इधर कहाँ बंदा फायर कर रहा है। अच्छा यार आ रहा है इसमें। आने दो। मैं हूँ नुबड़ा प्लेयर। ठीक है। ये दिखा तो दिखा तो। हाँ भाई। Awesome. Awesome. Thanks. Awesome. Thanks. Let's go.
भाई टॉप 10 में पहुंचने वाला हूँ, मजा आ गया। क्या लगता है दोस्तों, बच जाऊंगा? लास्ट जोन है, देखते हैं। बाइक पड़ी है एनिमी की, उठाता हूँ, भागता हूँ। ये भोलेनाथ सबके साथ चल, भाग जा भाई, भाग जा, भाग जा, भाग जा। बाइक की स्पीड बढ़ा दी। भाई 2 मिनट के अंदर पहुंचना मेरे को। क्या लगता है, फोन नंबर कैसे होता है? Okay. अरे वीडियो बना रहे हैं यूट्यूब के लिए। सॉरी यार, लग रहा चिकन डिनर हो जाएगा। अच्छा चिकन डिनर हो जाएगा। तो मैकवा के बाद पता चल ही ना जाएगा पूरा जी। Awesome. Awesome. पीछे से ना मार दे, मतलब जोन में ही हूँ। Let's fight together. ये लो लो लो, थोड़ा क्लोज। अरे बहन पक्की लेके आ रहा है। वीडियो लंबी हो गई यार, 16 मिनट की हो गई, 17 मिनट की हो गई। 17 मिनट की वीडियो कोई देखेगा? इतनी अच्छी वीडियो भी नहीं है मेरी। भाई ये बंदा कैसे मरेगा? मोली पहुंच मत। अरे साला चोर पीछे मार दिया यार।